लंबे समय से खस्ता हाल पड़ी सीतापुर लखीमपुर की सड़क के दिन अब बहुरने वाले हैं। पुलिस लाइन से नेपालापुर तक सड़क की मरम्मत का कार्य आरंभ कर दिया गया है। इस सड़क की मरम्मत से जहां क्षेत्र के बासिंदों को राहत मिलेगी, वहीं आवागमन करने वालों को भी सुविधा होगी। यहाँ बता दें कि सीतापुर से लखीमपुर जाने वाली सड़क रोडवेज बस स्टॉप चौराहे से लेकर नेपालापुर तक बुरी तरह से खस्ता हाल थी। आए दिन इस सड़क पर दर्जनों वाहन पलटते थे और दर्जनों लोग चोटिल भी होते थे। तकरीबन 5 वर्ष से खस्ता हाल पड़ी इस सड़क पर अब मरम्मत कार्य शुरू हो गया है। 5 साल बाद सड़क की मरम्मत को देख क्षेत्र के बासिंदों के चेहरे खिल उठे हैं, क्योंकि यही सड़क जिला मुख्यालय जाने का प्रमुख मार्ग भी है। नौबत यह थी कि इस सड़क पर 2 से 3 फीट तक गहरे गड्ढे हो गए थे। खासकर आदर्श नगर सेक्टर 1 के करीब इस सड़क ने तालाब का रूप ले लिया था। इस क्षेत्र के बासिंदे लंबे समय से इस सड़क की मरम्मत की मांग करते आ रहे हैं। इधर आम जनता की शिकायतों को संज्ञान लेते हुए भारतीय जनता पार्टी के जिला अध्यक्ष अचिन मेहरोत्रा ने लोक निर्माण विभाग के मंत्री जितिन प्रसाद से मुलाकात की और सड़क की मरम्मत की मांग रखी। भाजपा जिला अध्यक्ष की मांग को ध्यान में रखते हुए लोक निर्माण विभाग के मंत्री जितिन प्रसाद ने इस सड़क की मरम्मत की मंजूरी दे दी। अब इस सड़क की मरम्मत का कार्य शुरू हो गया है। जल्द यह सड़क अन्य सड़कों की तरह दुरुस्त नजर आएगी। इस क्षेत्र के बासिंदों का कहना है 5 बरस बाद ही सही, लेकिन जिम्मेदारों को इस सड़क की सुध तो आई। यहाँ बता दें कि इस मार्ग से होकर क्षेत्र के तकरीबन आधा सैकड़ा विद्यालयों के छात्र गुजरते हैं। वहीं लाखों की संख्या में यात्री रोजाना इस सड़क पर यात्रा करते हैं। सड़क खस्ता हाल होने की वजह से क्षेत्र के लाखों लोगों को इस सड़क पर आवागमन करने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। खस्ता हाल सड़क की वजह से आए दिन हादसे भी हो रहे थे। अब सड़क की मरम्मत का कार्य शुरू होने से क्षेत्र के लोगों ने राहत की सांस ली है। सड़क की मरम्मत को लेकर क्षेत्र के लोगों ने भाजपा जिला अध्यक्ष को धन्यवाद दिया है। क्रांतिवीर लेखनी न्यूज से अनिल विश्वकर्मा की रिपोर्ट।